हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर पीएस तिवारी, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको क्रोनिक कफ की एक सिंगल दवाई बताने जा रहा हूँ। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर किसी को 4 महीना, 5 महीना, 6 महीना, 8 महीना से खांसी आ रही है, इसनोफिलिया भी नहीं है लेकिन खांसी पर खांसी आ रही है और आपकी खांसी क्रोनिक बन गई है, तो आपको और दवाई लेने की ज़रूरत नहीं है, ना ही कोई आप सिरप लीजिए। आप जस्टिसिया मदर टिंचर 10-10 बूंद करके दिन में 3 बार, इसको डाइल्यूशन में लेने की ज़रूरत नहीं है। जस्टिसिया मदर टिंचर 10-10 बूंद करके दिन में 3 बार लगातार लेते रहिए। आपकी क्रोनिक कफ कितने भी पुरानी हो, आपकी जो है क्रोनिक कफ इस दवाई से जड़ से ठीक हो जाएगी। आशा है आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया होगा। थैंक यू।